अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ आपका दोस्त डॉक्टर गुलाम फरीद मदनी फ्रॉम जहानिया। दोस्तों, एक अलामत और उसकी दवा के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की जो एक अलामत बड़ी अहम है वो ये है कि जो सिगरेट नोशी करते हैं, सिगरेट नोश लोग जो होते हैं उनको भी खाँसी शुरू हो जाती है। जैसे वो सिगरेट का कश लगाते हैं या सिगरेट नोशी स्टार्ट करते हैं, तो उनको जो है वो शदीद किस्म की जो है खाँसी शुरू हो जाती है। तो ऐसी सूरत-ए-हाल में उनको इलियम स्टाइवा दवा की ज़रूरत होगी। इलियम स्टाइवा दवा की मुनासिब खुराक से मरीज़ जो है वो बेहतर हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, आपका दोस्त डॉक्टर गुलाम फरीद मदनी जहानिया।